तो फाइनली फ्रेंड्स वो शाम आ ही गई जिस दिन शादी थी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारी ब्राइड, कितने सुंदर दिख रही थी और यहाँ हो रही थी उसकी शादी। अब यहाँ पे फ्रेंड्स हो रहे हैं फेरे। तो शादी के दिन ना फ्रेंड्स मैं ज़्यादा कुछ भी शूट नहीं कर पाई थी और कुछ थोड़े थोड़े क्लिप्स ले ले पाई थी मैं। तो बस वही मैंने इसमें ऐड किया है। तो यहाँ पे हो रहे थे फेरे। हमारे शादी में ना फ्रेंड्स स्टेज पे सिर्फ वरमाला होता है। उसके बाद फिर जब पूरा खाना वाना सब हो जाता है सभी का, उसके बाद फिर ये फेरे वाला जो दस्तूर होते हैं वो होते हैं। तो यहाँ पे हो रहे थे फेरे। ये वाला व्लॉग फ्रेंड्स है दो दिन बाद का, शादी के 2 दिन बाद का, रिसेप्शन वगैरह सब होने के बाद का। तो हम आ गए थे यहाँ पे। मम्मी पापा को लेना था गाड़ी, मतलब उनकी गाड़ी तो बुक हो चुकी थी पर उन्हें मिल नहीं पाई थी। तो आज के दिन उन्हें मिली थी तो हम यहाँ पे आ गए थे। मैं, मेरे हस्बैंड, बच्चे और मम्मी पापा और भाई भाभी। तो यहाँ पे आने के बाद तो ये देखिए, ये न्यू कार लिए हैं मम्मी पापा ने। एक्चुअली मेरे पापा का आज बर्थडे है और मेरे पापा के बर्थडे के दिन ही उन्होंने न्यू कार ली है। तो मम्मी पापा ने लिए हैं फ्रेंड्स किया सोनेट। और यहाँ पे कर रही थी मम्मी गाड़ी की पूजा। तो मम्मी को मैं बता रही थी कि पहले वो मतलब कार के चक्कों पे पानी डालो, उसके बाद फिर पूजा करो। तो वही मम्मी कर रही थी और मैंने बोला कि भाभी आप आरती पकड़ लो और आप दोनों मिलके पूजा करो। मैं, मेरा क्या काम वहाँ पे, ऐसे करके। तो भाभी बोले कि नहीं दीदी सब लोग मिलके करेंगे। तो इसीलिए तो यहाँ पे भाभी अब कर रही थी गाड़ी की पूजा। यहाँ पे सब एक एक करके गाड़ी की पूजा कर रहे थे। मेरे पापा भी कर रहे थे यहाँ पे गाड़ी की पूजा। और आज उनका इतना स्पेशल डे था फ्रेंड्स, मतलब उनका बर्थडे है तो बर्थडे के दिन इतने अच्छा मतलब गिफ्ट लेना उनके लिए बहुत खुशी की बात थी। एक्चुअली हमने बुक तो पहले ही कर लिए थे मम्मी पापा ने, मतलब कार अक्षय तृतीया के दिन ही, बट उनको मिल नहीं पा रही थी क्योंकि कुछ एक्सेसरीज वगैरह अवेलेबल नहीं थी, लगी हुई नहीं थी। तो इसीलिए हमें वो कार लेट मिली। तो फिर सोचा कि यार पापा का बर्थडे तो आ ही रहा है तो क्यों ना उसी दिन लिया जाए। तो इसीलिए पापा के बर्थडे के दिन ही हम आ गए थे शोरूम में और ले ली नई कार। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे ना फ्रेंड्स केक कटिंग हो रहा है। या एक्चुअली शोरूम वालों ने केक भी ला के रखे थे। तो यहाँ पे तो कार के लिए केक कट हो रहा है, बट है पापा का बर्थडे। तो हमने फिर बाद में जब कार लेके जब घर गए थे फ्रेंड्स, तो वहाँ पे भी हमने पापा का बर्थडे बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया था मेरे मामा के यहाँ जाके। सभी लोग थे, सारे गेस्ट थे उनके साथ में। मैं शूट कुछ भी नहीं कर पाई थी फ्रेंड्स, बट जो भी है छोटे मोटे क्लिप्स हैं इसमें, तो मैं आपके साथ वो शेयर ज़रूर करूँगी। कुछ फ़ोटोज़ हैं तो ज़रूर मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे हो रहा है फ्रेंड्स केक कटिंग। तो बच्चे भी आ गए थे पापा के पास मेरे, मतलब स्वरा गई थी पापा के पास और यहाँ हो रहा था केक कटिंग।
यहाँ केक कट करने के बाद मैंने सोचा यार पापा का बर्थडे है तो उनको तिलक करना तो बनता है, तो इसीलिए मैं उनको औक्षण कर रही थी फ्रेंड्स, तिलक लगा के उनकी थोड़ी आरती वगैरह उतार ली थी मैंने और फिर पापा को केक खिला के उनको बर्थडे विश कर दिया। तो यहाँ पे हम सब कार में बैठ के बाहर निकले थे फ्रेंड्स शोरूम से। और आपको मेरा आज का व्लॉग कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। तो मिलते ऐसे ही नए व्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय।